अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। वेलकम टू अनदर वीडियो। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू चिकन और गोभी की रेसिपी। सबसे पहले हम चिकन डालेंगे, इसमें बारीक कटा हुआ प्याज। मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। अब हम इसमें अदरक, लहसुन और सब्ज़ मिर्च का पेस्ट डालेंगे और फिर इसमें हम टमाटर कटे हुए डालेंगे। 2 से 3 टमाटर कटे हुए डालेंगे जी। और अब हम इसमें नमक, मिर्च और हल्दी हस्बे ज़रूरत डालेंगे। 1.5 टेबल स्पून लाल मिर्च, 1/2 टेबल स्पून हल्दी और हस्बे ज़ायक़ा नमक डालेंगे। नमक बाद में हम चेक कर लेंगे, अगर हमें कम लगेगा तो हम और डाल देंगे। ये सारा सामान डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। इस तरह से भी बनाने से चिकन अच्छे से गल जाएगा और इसमें जो स्मेल वगैरह वो नहीं आएगी। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। वैसे भी चिकन जो है ना वो वैसे ही पानी छोड़ देता है, इसलिए बिल्कुल मैंने थोड़ा सा 1 कप के करीब तकरीबन मैंने पानी डाला था। इसको हमने अच्छे से मिक्स किया और पकने के लिए अब हम इसको छोड़ देंगे। इसको अब हम ढक के पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि इसमें जो पानी है वो अच्छे से खुश्क हो जाए और जो मसाले हैं ये सारे अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हम इसको ढाँप कर पकने के लिए छोड़ देंगे 5 मिनट के लिए। देखें अभी भी इसमें पानी है, पानी इसका खुश्क नहीं हुआ। पानी को हमने अच्छे से खुश्क करना है। और जो हमारे मसाले हैं प्याज, टमाटर, सब्ज़ मिर्च, ये देखें अच्छे से ये ना पानी में अच्छे से गल गए हैं। अभी भी हमारे पानी है था तो मैंने 2-3 मिनट के लिए इसको और पकाया ताकि इसका पानी अच्छे से सारा खुश्क हो जाए जी। 2-3 मिनट के लिए मैंने इसको पकने के लिए रख दिया था। अभी भी इसमें थोड़ा थोड़ा पानी है। अब मैं इसको ऐसे ही पानी को अच्छे से सारा खुश्क करूँगी और पकने के लिए छोड़ दूँगी। जैसे ही हमारा सारा पानी खुश्क होगा इसमें हम ऑयल डालेंगे। ऑयल डाल के इसकी अच्छे से बुनाई करेंगे जी। पानी हमारा सारा खुश्क हो गया है। अब इसमें मैं ऑयल डालूँगी। सूफी का ऑयल बहुत अच्छा होता है। आप लोग अगर कोई भी ऑयल यूज़ करते हैं या करना है तो आप सूफी का ऑयल यूज़ किया करें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है खाने में जी। अब मैं इसकी अच्छे से बुनाई करूँगी चिकन की। देखिए सारे मसाले देखिए मिक्स हो गए हैं, कोई भी मसाला अलग-अलग नज़र नहीं आ रहा। चिकन के साथ ही सारे मसाले मिक्स हो गए हैं। प्याज, टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट सारे बिल्कुल अच्छे से मैं इसकी भुनाई करूँगी। भुनाई करने के बाद इसमें फिर मैं आलू और गोभी की सब्ज़ी डाल के इसको मिक्स करूँगी। अभी 2-3 मिनट के लिए मैं इसको भूनूँगी ताकि जो भी इसमें कमी पेशी है वो दूर हो जाए जी। अच्छे से ये भुना गया 2-3 मिनट के लिए। अब मैं इसमें गोभी और आलू की सब्ज़ी डालूँगी और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। आलू और गोभी की सब्ज़ी इसमें हम पानी नहीं डालेंगे। सब्ज़ियों में ना सब्ज़ियों को ज़्यादा पानी नहीं लगाना चाहिए। देखो अगर हम इसमें मैं पानी डालूँगी ना तो ये जो हमारी गोभी है ना ये घुल जाएगी और बिल्कुल सॉफ्ट और एक दूसरे के साथ चिपकेगी। पानी के बगैर ही हमने इसको पकाना है। चिकन को हमने अच्छे से भुना था, इसमें गोभी और आलू डाल दिए ना। अब इसी मसाले में हमने इसको अच्छे से मिक्स करना है और लो फ्लेम पे छोड़ देना है पकने के लिए। उसी लो फ्लेम पे इसने पकना है इसमें और देखना इतना मज़ेदार ये बनेगा। आप लोग भी जब बनाएंगे ना तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। मैंने इसको लो फ्लेम पे बिल्कुल हल्की आंच पे छोड़ दिया पकने के लिए। हल्की आंच पे जो खाना बनता है ना तो क्या ही उसका जायका आता है, ना ही पूछे। देखिए मैंने इसमें ज़रा सा भी पानी नहीं था डाला, फिर भी आलू और गोभी ने अपना थोड़ा सा पानी जो छोड़ा था उसी में ही आलू और गोभी पके हैं। देखिए
बहुत मज़े की बनी थी, बहुत ही ज़्यादा मज़े की। देखिए कितनी प्यारी इसकी रंगत हो गई है, ज़बरदस्त। अब हम इसमें कटा हुआ धनिया डालेंगे। देखिए मेरी गोभी गली नहीं है, होता है ना बस जो ज़्यादा गल जाती है एक दूसरे के साथ जुड़ जाती है, ऐसा नहीं है, बिल्कुल लैदा लैदा थी। अब हम इसमें सब्ज़ कटा हुआ धनिया डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। धनिया डाल के इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे और हल्की आंच पे 1-2 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो जी हमारी गोभी की रेसिपी रेडी। बहुत मज़े की बनी थी। घर वालों ने बहुत तारीफ़ की, कहते बहुत मज़े की बनी है। आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा और मेरी वीडियो पे कमेंट कीजिएगा, मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आने वाली और बेल आइकन को दबाइएगा ताकि न्यू आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़। मिलते हैं अगली वीडियो में।